हेलो व्यूअर्स, आपका स्वागत है इस चैनल में जिसका उद्देश्य है आपके इंग्लिश ग्रामर को इम्प्रूव करना। पिछले वीडियो में हमने प्रोनाउंस का सब्जेक्ट के रूप में यूज देखा था और साथ में यह भी सीखा था कि उनके साथ किस तरह के वर्ब का प्रयोग किया जाता है। आज हम सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट के रूल्स को आगे बढ़ाते हुए कुछ नए नियमों को जानेंगे। तो सबसे पहला नियम आपके स्क्रीन पर है। यदि किसी जेरंड, इन्फिनिटिव या क्लाउज का यूज सेंटेंस में सब्जेक्ट की तरह हो तो इसके साथ सिंगुलर वर्ब लगाया जाता है। तो अब जेरंड क्या है? तो V4 रूप जो होता है V प्लस ING, जिसको हम V4 भी कहते हैं, उसी को जेरंड कहते हैं जब इसका यूज नाउन की तरह हो, यानी सेंटेंस के सब्जेक्ट के रूप में, सेंटेंस के ऑब्जेक्ट के रूप में। सेंटेंस के ऑब्जेक्ट मतलब किसी वर्ब या प्रीपोजिशन के ऑब्जेक्ट के रूप में या कम्प्लीमेंट के रूप में। इसी तरह से 2 प्लस V1 के रूप को इन्फिनिटिव कहा जाता है। इसका प्रयोग भी सब्जेक्ट की तरह होता है, ऑब्जेक्ट की तरह होता है, कम्प्लीमेंट की तरह होता है। इसके अतिरिक्त कई अन्य प्रयोग भी इसके होते हैं। या कोई क्लाउज, जिसे हिंदी में उपवाक्य कहते हैं, जब कोई एक जेरंड या एक इन्फिनिटिव या एक क्लाउज सेंटेंस में सब्जेक्ट बने तो इसके साथ सिंगुलर वर्ब का प्रयोग होता है, जैसा कि हम एग्जाम्पल में देख सकते हैं। आपके स्क्रीन पे है स्विमिंग खाली स्थान अ गुड एक्सरसाइज, इज आर में लगाना है। तो स्विमिंग देखिए एक जेरंड है, ING लगा हुआ है, इसके साथ सिंगुलर वर्ब का यूज होगा। इज आर में सिंगुलर है इज। इसी तरह से अगला एग्जाम्पल है टू राइड अ स्कूटर विदाउट हेलमेट खाली स्थान अ पनिशेबल क्राइम। तो यहाँ पे जो सब्जेक्ट है वह है टू राइड, जो 2 प्लस V1 यानी इन्फिनिटिव है। तो जब कोई इन्फिनिटिव या जेरंड या क्लाउज सेंटेंस का सब्जेक्ट बनाए तो वर्ब सिंगुलर होता है, तो इज आर में सिंगुलर होगा इज। इसी प्रकार अगला एग्जाम्पल में एक क्लाउज का प्रयोग हुआ है व्हाट शी डिड खाली स्थान नॉट एडमायरेबल, उसने जो किया वो प्रशंसनीय नहीं था, पास्ट वेयर में लगाना है। तो व्हाट शी डिड जो है एक क्लाउज है, एक ही क्लाउज है, इसलिए वर्ब सिंगुलर होगा, वाज वेयर में वाज का प्रयोग होगा। परंतु 2 या 2 से अधिक जेरंड्स, इन्फिनिटिव्स या क्लाउजेस आपस में एंड से जुड़कर सेंटेंस के सब्जेक्ट के रूप में यूज हो तो इस तरह के सब्जेक्ट को प्लूरल माना जाता है और इसीलिए इसके साथ प्लूरल वर्ब का प्रयोग होता है, जैसा कि आप एग्जाम्पल में देख सकते हैं। व्हाट यू डू एंड व्हाट यू से, इसमें 2 क्लाउज है, एंड से जुड़ा हुआ है। पहला क्लाउज है व्हाट यू डू, जो तुम करते हो, एंड और व्हाट यू से, जो तुम कहते हो, खाली स्थान नॉट मैच, डू डज में करना है। तो चूंकि 2 क्लाउज है यानी प्लूरल सब्जेक्ट है तो वर्ब प्लूरल होगा, डू डज में प्लूरल है डू। इसी तरह से अगला एग्जाम्पल देखते हैं वॉकिंग एंड रनिंग खाली स्थान गुड फॉर हेल्थ। इसमें भी देखिए 2 जेरंड एंड से जुड़ा हुआ है, एक है वॉकिंग और एक है रनिंग, यानी सब्जेक्ट प्लूरल है तो वर्ब प्लूरल यूज होगा, इज आर में प्लूरल आएगा आर। अब अभी तक हमने एंड से जुड़े हुए 2 या 2 से अधिक या नाउन्स या प्रोनाउंस का सब्जेक्ट के रूप में यूज सीखा है, लेकिन एंड के अलावे कई कनेक्टर्स हैं जो 2 नाउन्स या प्रोनाउंस को आपस में जोड़ते हैं। हम अब उस नियम को देखते हैं जो आपके स्क्रीन पर है। यदि 2 नाउन्स प्रोनाउंस आपस में एज वेल एज, विद, टुगेदर विद, along with, in addition to, and not, like, unlike, including, excluding, but, besides, except, etc से जुड़कर सेंटेंस के सब्जेक्ट के रूप में यूज हो तो इसके साथ आने वाला वर्ब इन कनेक्टर्स के पहले यूज होने वाले नाउन या प्रोनाउन के अनुसार सिंगुलर अथवा प्लूरल होता है। इसका एग्जाम्पल हम देखते हैं सी एंड नॉट हर सिस्टर्स खाली स्थान ब्यूटीफुल। इसमें देखिए कनेक्टर है एंड नॉट, उसके आगे आया है सी और पीछे हर सिस्टर्स, यानी आगे एक प्रोनाउन है पीछे एक नाउन है। तो इसमें इज या आर में लगाना है, तो कनेक्टर के आगे जो नाउन या प्रोनाउन आया है उसी के अनुसार वर्ब होगा। तो आगे है सी, तो सी के अनुसार आंसर होगा इज। एक और एग्जाम्पल हम लोग देखते हैं द स्टूडेंट्स एज वेल एज देयर टीचर
खाली स्थान प्रेजेंट, बाज या बेर में लगाना है। तो इसमें कनेक्टर है एज वेल एज, इसके आगे दी स्टूडेंट्स प्लुरल है, इसीलिए इसके साथ वर्ब भी प्लुरल होगा, तो बाज बेर में सही आंसर होगा वेयर। इसी तरह से हम कुछ और कनेक्टर्स को देखते हैं जो आपके स्क्रीन पर है। नाइदर नॉर, आइदर और, नॉट ओनली, बट ऑल्सो तथा और भी दो नाउन्स या प्रोनाउंस को आपस में जोड़ते हैं यदि इनका प्रयोग सेंटेंस के सब्जेक्ट के रूप में हुआ हो तो वर्ब का रूप नॉर, और या बट ऑल्सो के बाद आने वाले नाउन या प्रोनाउन के अनुसार सिंगुलर अथवा प्लुरल होगा। अभी ऊपर वाले रूल में हमने पढ़ा था कि कनेक्टर के पहले आने वाला नाउन या प्रोनाउन सब्जेक्ट का काम करता है, लेकिन इसमें नाइदर नॉर, आइदर और, नॉट ओनली, बट ऑल्सो और ये सब में इसके बाद आने वाला नाउन या प्रोनाउन जो है वो सेंटेंस में सब्जेक्ट का काम करता है और उसी के अनुसार वर्ब सिंगुलर या प्लुरल होते हैं। हम इसे एग्जाम्पल की सहायता से समझते हैं जो आपके स्क्रीन पर है। नाइदर द जज नॉर आई खाली स्थान रेडी टू अनाउंस हु दी विनर इज आर एम में लगाना है। तो हम देखते हैं कि यहाँ नॉर के बाद आई आया है, कनेक्टर है नाइदर नॉर, तो नाइदर के बाद द जज है, नॉर के बाद आई है, तो जो पीछे वाला सब्जेक्ट है, पीछे वाला नाउन या प्रोनाउन है, वही सेंटेंस में सब्जेक्ट का, रियल सब्जेक्ट का काम करता है, तो आई के अनुसार आंसर होगा एम। इसी तरह से एक और एग्जाम्पल देखते हैं। नॉट ओनली द मास्टर बट ऑल्सो द सर्वेंट्स खाली स्थान सैड। इसमें देखिए नॉट ओनली बट ऑल्सो से जुड़ा हुआ दो नाउन है, आगे है द मास्टर और पीछे दी सर्वेंट्स, तो पीछे वाला ही जो नाउन होगा उसी के अनुसार वर्ब डिसिप्लिन्ड होगा, यानी वर्ब उसी के अनुसार लगेगा। तो सर्वेंट्स प्लुरल है इसलिए वर्ब प्लुरल होगा, बाज बेयर में सही आंसर होगा बेयर। तो आज हमने एंड के अलावे कुछ अन्य कनेक्टर्स का अध्ययन किया है जिसके द्वारा दो नाउन या प्रोनाउन जुड़ने पर वर्ब का यूज सीखा है। हम लोग अगले वीडियो में निगेटिव सब्जेक्ट के बारे में सीखेंगे। तब तक हमारे वीडियो सीरीज के साथ बने रहिए। धन्यवाद।